अस्सलाम वालेकुम, आपका वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल पे हसन बर्ड्स इंफॉर्मेशन पे। तो आज जो मेरा वीडियो बनाने का मकसद है वो है पार्ट टाइम प्रॉफिटेबल बिज़नेस। तो इसमें बिज़नेस में बहुत सारे आते हैं बिज़नेस। अच्छा, मैं आप लोगों के साथ जो शेयर करने वाला हूँ वो है बजरीस का बिज़नेस, बजरी तोतों का बिज़नेस। माशाल्लाह बहुत ही प्रॉफिटेबल बिज़नेस है। तो बहुत सारे बिज़नेस हैं इसमें भी, जैसे आप फ्रेंचों का भी कर सकते हैं, लव बर्ड का भी कर सकते हैं और अपना डव का भी कर सकते हैं। बहुत सारे हैं, मतलब ये छोटे पैमाने पे और अच्छी ब्रीड दे देता है परिंदा जो है ना बजरी का। तो इसलिए मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप अगर न्यू कमर हैं इसमें तो आप स्टार्ट करना चाहते हैं, फ्रेंचिस से भी कर सकते हैं क्योंकि अभी फ्रेंचिस का तो रेट बढ़ा हुआ है थोड़ा, लेकिन बजरी का नॉर्मल है, हर बंदा अफोर्ड कर लेता है। जितनी आपकी हैसियत है आप उतने पेड़ डालें, इंशाल्लाह आपको इसमें प्रॉफिट होगा। पार्ट टाइम में अगर आप ये करना चाहते हैं तो बहुत ही मतलब वेल डन गुड हो जाएगा। तो अच्छा, मैंने स्टार्ट किया था तकरीबन ये 15 पेयर से और अभी काफ़ी हो गए मेरे पास पेयर। मैंने एक उधर दिए, बाकी जो ये वाला पिंजरा है इसमें मेरे तकरीबन 10-12 पेयर हैं और माशाल्लाह सारी मादियाँ अंडे दे के बैठी हुई हैं। इंशाल्लाह इसकी भी प्रोग्रेस दिखाऊंगा आप लोगों को। लेकिन वीडियो बनाने का जो मेरा मकसद है वो ये है कि भाई जो न्यू काम करना चाहते हैं ना बजरियों का, तो वो हमारे साथ जुड़ जाएं। हम इंशाल्लाह आपको डेली अपडेट देंगे अपने परिंदों की, क्या कर रहे हैं, क्या क्या चीज़ें मैं यूज़ करा रहा हूँ इनको, क्या क्या सॉफ्ट फूड दे रहा हूँ इनको और कौन सा दाना दे रहा हूँ, दाने में क्या मिला रहा हूँ, हर चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूँगा इंशाल्लाह। जो जो हमारी वीडियोस देख रहे हैं भाई, जो नए हैं हमारे चैनल पे, वो लाजमी सब्सक्राइब कर दें और जो पूछना चाहते हैं बिला झिझक हमारे चैनल पे आप पूछें, हर कमेंट का मैं आपको रिप्लाई करूँगा इंशाल्लाह। और जो मैं बस ये वीडियो बनाने का जो मेरा मकसद था आप लोगों को थोड़ा सा मोटिवेट करना था इस कारोबार के हवाले से। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दो और अपने दोस्तों में शेयर कर दो जो जो कारोबार करना चाहता है पार्ट टाइम। तो आई होप आप लोगों को समझ आ चुका होगा ये कारोबार जो है बजरी तोतों का। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मैं चलता हूँ। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।